हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू ब्यूटी टिप्स। तो फ्रेंड्स, आज हम शेयर करने वाले हैं एक ऐसा प्रोडक्ट जो कि आपके हाथों और पैरों की अगर फटने की प्रॉब्लम्स है तो उसको परमानेंटली रिमूव करने में आपकी हेल्प करेगा। तो जैसे कि विंटर में सभी को ये प्रॉब्लम हो जाती है कि हाथों और पैर है जो हमारे वो फटने स्टार्ट हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स, कई बार हम कॉस्टली प्रोडक्ट ही ट्राई करते हैं बट उससे कोई इम्प्रूव नहीं पड़ता। तो आज मैं आपके लिए एक ऐसा प्रोडक्ट लेकर आई हूँ जिसे यूज़ करने के बाद आपकी ये प्रॉब्लम परमानेंटली सॉर्ट आउट हो जाएगी और कभी भी आपको इस प्रॉब्लम से फिर फेस नहीं करना पड़ेगा और ये भी आपको 2-3 दिनों में ही रिज़ल्ट आपको दे देगी। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं हमारा आज का वीडियो। तो कौन सा वो प्रोडक्ट है जिसके बारे में मैं आपको बता रही थी, तो स्टार्ट करते हैं उसका रिव्यू। तो फ्रेंड्स, ये है पतंजलि की क्रैक हील क्रीम है। फ्रेंड्स, ये टोटली आयुर्वेदिक है और इसमें कोई भी केमिकल कुछ भी नहीं यूज़ किया गया है। और इसमें जो इंग्रेडिएंट यूज़ किए गए हैं वो है कपूर, गेहूं का तेल और बाकी सारी आयुर्वेदिक जो औषधियाँ होती हैं वो इसमें ट्राई की गई हैं। तो इसकी जो पैकेजिंग है फ्रेंड्स वो 50 ग्राम की है और इसकी जो MRP है आप देख सकते हो वो है 60 रुपीज़। एंड इसे आपको कैसे लगाना है उसका भी जो प्रोसीजर है मैं आपको बता देती हूँ। तो अगर आप प्रॉपर वे से इसे यूज़ करोगे फ्रेंड्स, तो जो आपकी पैरों की जो हाथों की फटने की प्रॉब्लम है उसे आपको फिर कभी भी फेस नहीं करना पड़ेगा। तो इसे ट्राई करने के लिए सबसे पहले फ्रेंड्स अपने अपने पैरों को अच्छे से गर्म पानी से वॉश कर लेना है और साफ़ कर लेना है इसको यूज़ करने से पहले। और उसके बाद आपने क्या करना, यहाँ पे भी आपके प्रॉब्लम हो वहाँ पे इस क्रीम को लेना है और हल्के हाथों से उसे लगाकर उसकी मसाज करनी है। और अगर आप इसे नाइट में ट्राई करते हो फ्रेंड्स तो और भी अच्छा है। तो नाइट में आपने पैरों को वॉश करके क्रीम को अच्छे से अप्लाई कर लेना है और उसके बाद आपने सॉक्स पहन लेनी है अपनी और फुल नाइट आपको इसे ऐसे ही लगा रहने देना है फ्रेंड्स। और उसके बाद मॉर्निंग जब भी आप बात करोगे तब, अगर उससे पहले आपका टाइम है तब, तो अपने गर्म पानी से नॉर्मल वाटर जो होता है उससे अपने पैरों को वॉश कर लेना। तो आपने ये प्रोसीजर 2 से 3 दिन डेली ट्राई करना है। उसके बाद जो आपकी ये प्रॉब्लम है पैरों को फटने की वो कभी भी नहीं होगी, परमानेंटली सॉल्व हो जाएगी। तो यही था हमारा आज का रिव्यू जो कि हील रिपेयर के लिए था। तो आई होप आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपने फ़र्स्ट टाइम विज़िट किया है और आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर करना फ्रेंड्स और सब्सक्राइब भी कर लेना ऐसे वीडियोज़ के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके बाय, सी यू, टेक केयर, बाय बाय।